आखिर तुम किस तरह के पापा हो जो अपने बच्चों को एक खिलौना भी खरीद के नहीं दे सकते। अब मेरे बच्चे इस मेंढक के साथ खेलेंगे, ये लो तुम ही खेलो इस मेंढक के साथ। मेंढक कहीं का। अरे सनाया सुनो तो, मैं तो बस अपने बच्चे को यूं ही चुप कराने के लिए दिया था। अरे यार ये लड़की कभी नहीं समझेगी। चलो अब अपने बच्चे के लिए एक बढ़िया सा खिलौना बना लेता हूँ, वरना मेरी मूर्ख बीबी मुझे ताने मार मार के जीना हराम कर देगी। यार मैंने गलती कर दी इस अमीर घर की लड़की से शादी करके। कभी कभी तो लगता है अपनी बीवी की बातें सुनकर घर से निकल ही जाऊँ, लेकिन क्या करूँ, अपनी छोटी सी बच्चे को मेरी बहुत ही जरूरत है। यार मैं अपनी बीबी और बच्चे के लिए दिन रात मेहनत करता हूँ, लेकिन मेरी मूर्ख बीबी को मेरा कोई कदर ही नहीं है। वैसे दोस्तों मैं आज अपने बच्चे के लिए एक बहुत ही प्यारा सा खिलौना बनाने वाला हूँ। क्या आप इस मेहनती पापा को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करेंगे? बस एक बटन ही तो दबाना है। अरे वाह, बन गई मेरी बेटे के लिए मेंढक वाला